अभी आती हूँ। हाँ, फिर वही सांस लेने में दिक्कत। फिर वही भारी सर्दी और खांसी। आज के अस्त व्यस्त समय में हमारी परिस्थितियों और जीवन शैली की आदतें हमें कई प्रकार की समस्याओं की ओर ले जाती है, जैसे कि श्वास संबंधी गंभीर समस्याएं। मैंने कई सारे आधुनिक उपचार करके देख लिया, लेकिन कुछ काम नहीं आया। मैं क्या करूं? ये रहा एक सुरक्षित और मेहनती समाधान, एलिमेंट्स वेलनेस आयुश्वास अवलेहा। पहली बार इस अनोखे प्राकृतिक उत्पाद में शहद के साथ मुनक्का, सिरसा, कंटकरी, मुलेठी, जटामांसी और 15 से अधिक प्राकृतिक तत्व हैं। हर चम्मच में जड़ी बूटियों के गुण। इसका अनोखा फॉर्मूला आसानी से सांस लेने के लिए फेफड़ों की क्षमता और श्वसन कार्यों में सुधार करता है और एलर्जिक सर्दी और खांसी से बचने के साथ साथ इलाज में मदद करता है। सांस की समस्या को कहें अलविदा। रेस हो जाए। एलिमेंट्स वेलनेस आयुश्वास, जियो जिंदगी जी भर के।